ये देखो दोस्तों, ऐसी कौन सी चीज है जिसे तुम जितना चाहे खा लो लेकिन तुम्हारा पेट नहीं भरता। सिर्फ आइसक्रीम जिसे हम कितना भी खा ले लेकिन हमारा पेट नहीं भरता। नहीं सर, गाली जो हम कितना भी खा ले लेकिन हमारा पेट नहीं भरता। जस्ट शट अप। रक्षित, तुम बताओ ऐसी कौन सी चीज है जिसे तुम जितना चाहे खा लो लेकिन तुम्हारा पेट नहीं भरता। बहुत आसान सर, कसम। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन। हरा हूँ पर पत्ता नहीं, नकलची हूँ पर बंदर नहीं, बूझो तो मेरा नाम सही बताओ क्या। बताना आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। ये सर पैरोट, ये तो बहुत जल्दी क्या बात है, आंसर तू दे तो रहा है टॉपर्स इसको की तरह टीचर को। सारे आंसर तो सही वीडियो सही दे देखते रहा रहना, है। बहुत मजे अब की तो एक वीडियो लाइक है। कर दो यार।